तो अब हम लोग जो आवाज़ सुनने जा रहे हैं वो विदाउट डीबी किलर है। फाइनली 2 महीने का इंतज़ार के बाद अब विदाउट डीबी किलर रेड रूस्टर सुनिए आप। सो हे एवरीवन एंड क्या हाल चाल। तो अगर आप देख पा रहे होंगे तो पीछे में रात का 1 बज रहा है और रात का भी 1 बज रहा है और हम बैठ के क्या कर रहे हैं आप लोग को आई थिंक यूट्यूब का थंबनेल देख के पता चल गया होगा। सो गाइज़ आज है 4 अगस्त और हम लोग वही करने जा रहे हैं जिसका एक बाइकर को हमेशा से इंतज़ार रहता है, जिसके बाइक में एक अच्छा एग्जॉस्ट होता है, जिसके बाइक में एक अच्छा हाई सीसी का होता है। क्योंकि आप लोगों को पता है मेरे पास है GT कॉन्टिनेंटल 650 ट्विन सिलेंडर। तो हम अभी इसका जा रहे हैं एग्जॉस्ट ऑर्डर करने। भाई पैसा हो तो क्या कुछ नहीं हो सकता। इसका इंतज़ार मेरे को गाड़ी लेने से पहले से था। गाड़ी लेंगे मेरे को तो था भाई हम पहले ही दिन चेंज करवाए, पर मेरा था कि जो स्टॉक एग्जॉस्ट है उसको थोड़ा खुलने देंगे, बढ़ने देंगे उसको। और उसके बाद तो अभी मैं आया हूँ LRL मोटर्स के वेबसाइट पे। LRL मोटर्स के थ्रू ही रेड रूस्टर का जो है एग्जॉस्ट ऑर्डर होगा, सो वहीं से होगा। सो अभी LRL मोटर्स में हम लोग अपना जाते हैं, लॉगिन मारते हैं और उसके बाद आप लोग को दिखाते हैं कि डिलीवरी टाइम कितना लग रहा है, कितना मेरा कॉस्ट पड़ रहा है। कॉस्ट तो हम पहले ही देख चुके हैं, 20,500 आ रहा है। सो नॉट ए बिग डील, लेट्स ऑर्डर। आई एम फिलिंग अप माई डिटेल्स। ये LRL मोटर्स का ऑफिशियल वेबसाइट है। यहाँ पे सिंपली जाना है शॉप बाय ब्रांड्स और यहाँ पे इतना सारा यहाँ पे तुम्हें कंपनी दिख जाएगा। मेरे को मंगाना है रेड रूस्टर। यहाँ पे गए, रेड रूस्टर आया। इस पे अपने को चाहिए ये रॉयल एनफील्ड कॉन्टिनेंटल GT 650 रेड रूस्टर परफॉर्मेंस एग्जॉस्ट स्टेला, प्राइस 20,500। अपने को यही वाला माल मांगता है, अपने को यही माल चाहिए। सो अब इस पे क्लिक करते हैं, इसका डिटेल्स फिलअप करते हैं। मोड के थ्रू जिससे पेमेंट करेंगे, गरीब फ़कीर आदमी इसका पेमेंट करेगा, तो वो अपना सारा चीज़ फिलअप है, एड्रेस वगैरह फिल्ड अप है। बस जो कंप्लीट करना है वो पेमेंट कंप्लीट करना है। सो अभी इसका पेमेंट कंप्लीट करेंगे। यहाँ पे इस तरीके से आपको ऑप्शन मिल जाएगा, नेट बैंकिंग, HDFC UPI, फ़ोनपे, ये वो अपना जो भी आप अपना प्रेफर्ड ऑप्शन चूज़ करो। वॉलेट, फ़ोनपे, पे लेटर, EMI वायर, डेबिट का वैसा वैसा जो भी है, तो अपन करेंगे UPI। साथ हमारा जो ऑर्डर है वो कंप्लीट हो चुका है। बस अब मिलते हैं आप लोगों से जिस दिन हमारा डिलीवरी हो जाएगा एंड जिस दिन हम लोग इंस्टॉलेशन के लिए जाएंगे। और रात का अभी 2 बज चुका है, मेरे को बहुत ज़्यादा नींद आ रहा है, जाते हैं अभी सोने। आप लोगों से मिलते हैं सीधा इंस्टॉलेशन वाले दिन। टाटा बाय बाय। सो ये देखो, ये हमारा आ चुका है। ये है रेड रूस्टर का एंड ये हमें कुछ एक स्पेशल गिफ्ट मिला है। तो इसको फाड़ के देख लेते हैं अभी इसमें एज इन गिफ्ट क्या दिया है इन लोगों ने। तो ये एक एज एन रेनकोट टाइप का जैकेट है। तो ये हम लोग कभी और प्रॉपरली हम लोग खोल के देखेंगे। अभी मैं फर्स्टली एक्साइटेड हूँ। आपको मैं अपना सेटअप दिखा दूँ। सॉरी गाइज, बिकॉज देखो अकेले हम सारा अनबॉक्सिंग वगैरह कर रहे हैं, अभी साथ में कोई है नहीं, तो इसी तरीके से अनबॉक्सिंग भी करना होगा, अदरवाइज़ मेरे पास और कोई ऑप्शन नहीं है। सो मिलते हैं आप लोगों से शाम में जब इसे लेके जाएंगे मैकेनिक के पास, जो इसका प्रॉपरली एग्जॉस्ट वगैरह चेंज कर देगा। एंड उस समय हम अपने 2 लोगों को बुला चुके हैं, 2 लोग नहीं, मतलब अपने 2 फ्रेंड्स को बुलाए हैं, ताकि वो लोग एक जो एग्जॉस्ट चेंज होगा तो उन लोग एक पुराना वाला एग्जॉस्ट लेके घर पे पहुंचा देंगे उसके लिए। सो अभी फ़िलहाल इसे फटाफट पैक करके रख देते हैं ताकि कोई देख ना ले, बिकॉज अभी तक पापा को भी पता नहीं कि एग्जॉस्ट चेंज हो रहा है एंड उन्होंने स्ट्रिक्टली मना किया। सो अभी से रखते हैं। कन्फ्यूजन नहीं है, फटाफट छुरी को यहाँ डालते हैं एंड
हैप्पी बर्थडे टू यू, हैप्पी बर्थडे टू यू, हैप्पी बर्थडे टू रेड रूस्टर, हैप्पी बर्थडे टू यू। वो भाई ये देखो, आज तक जिसके सपने देखे आज वो मेरे साथ है, तू है चंचल शौक हसीना। ये देखो, ये है रेड रूस्टर के एग्जॉस्ट। कुछ इस तरीके के मिलते हैं। यहाँ पे RRP का आपको लेबलिंग मिल जाता है, तो इसका भी दोबारा से यहाँ पे रख देते हैं बिकॉज़ हम लोग शाम में जाएंगे। अभी मुझे कुछ काम है, तो फ़िलहाल अभी मैं वो करूँगा। ये देखो, रेड रूस्टर परफॉर्मेंस पावर एट प्ले ये मिलता है आपको, साथ ही ये 2 क्लैंप है और ये एक छोटा सा स्टिकर है। हाँ, ये रेड रूस्टर पावर एट प्ले, ये आप कहीं पे भी अपना चिपका दो। और ये कुछ स्क्रूज वगैरह है जो हम लोग जब इंस्टॉल करेंगे तब आपको दिखाएंगे। फ़िलहाल अभी से रख देते हैं एज इट इज़। तो अभी हम लोग फाइनली आ चुके हैं यहाँ पे एग्जॉस्ट बदलवाने। बट एक्चुअली है क्या ना कि जो इसका एग्जॉस्ट है, साइलेंसर है, अभी काफ़ी ज़्यादा गर्म है। तो अभी हम लोग थोड़ा वेट करेंगे इसके ठंडे होने का, और जब ये थोड़ा सा कूल डाउन हो जाएगा उसके बाद इसे खोलना वगैरह शुरू करेंगे और उसके बाद फिट करेंगे और रेड रूस्टर्स को। कितना एक्साइटेड इसके लिए, कितना एक्साइटेड। क्या तो हम लोग काफ़ी ज़्यादा एक्साइटेड हैं। अभी हमारे पास टोयोटा सुपरा तो नहीं है कि हम लोग राटा टाटा करें। अभी हम लोग रेड रूस्टर लगा के राटा टाटा करेंगे। लाल लाल होगा, लाल लाल है, लाल है। मेरा टमाटर लाल है। वो इट्स कमिंग आउट, आ रहा है गाइस, बाहर आ गया, आ गया माल, आ गया माल बाहर आ गया। ये अभी आप लोग को आवाज़ सुनाते हैं रेड रूस्टर आइडा मुल पे डीबी किलर के साथ। रेड दो नहीं, थोड़ा 5 मिनट छोड़ देते हैं, उसके बाद रीमैप हो जाएगा। उसके बाद ऐसा बोलता है और काफ़ी ज़्यादा स्वीट साउंड आ रहा है। इसके बाद 2-3 मिनट छोड़ने के बाद हम लोग इसका आपको डीबी किलर निकाल के सुनाएंगे कि कैसा आवाज़ आता है। गरम हो गया है, दिक्कत वो है, हाथ फटेगा तो जल जाएगा, तो वेट कर ले थोड़ा सा। यहाँ पे डीबी किलर निकल रहा है। नॉर्मली तो निकल रहा है। आजा आजा आजा, आया गरम है ना, हल्का हल्का। हाँ देखो भाई, 6 लोग 20,000 का 1.5 कर दें। सुनो कैसी अपमानजनक बातें कर रहा है लड़का, ये अश्लील है ये लोंडा। हाँ, दूसरा वाला निकलते हुए तो यहाँ पे दोनों डीबी किलर बाहर है। अब इसका जो हम लोग आवाज़ सुनेंगे वो होगा विदाउट डीबी किलर।
तो अब हम लोग जो आवाज़ सुनने जा रहे हैं वो विदाउट डीबी किलर है। फाइनली 2 महीने का इंतज़ार के बाद अब विदाउट डीबी किलर रेड रूस्टर सुनिए आप। हम भी आने चाहिए। और ये यहाँ CFX बीट्स का एग्जॉस्ट बदल रहा है। चलो शॉर्ट्स कब मारेगा पता है? जहाँ 4000 RPM क्रॉस करता है ना, बवाल। पैसा वसूल है। बताओ कैसा लगा? पैसा वसूल है बॉस। कैसा लगा? मस्त, मेरे भी गाड़ी में लगा है। 20,000 वसूल है। ये नहीं लगा है तो कॉन्टिनेंटल खरीद के फायदा ही नहीं है। ये देखो, ये है इसका 20,000 का पैर दिखा दे तुमको। डबल पेनेट। चल तो अभी अपने पास है 2 GT, एक में लगा है फुल एग्जॉस्ट फुल स्टॉक, एक में लगा है रेड रूस्टर। आइए दोनों का आवाज़ सुनाते हैं। पहले स्टॉक का सुन दो आप लोग। ये इसका आइडल साउंड स्टॉक एग्जॉस्ट पे। अब आइए, अब आप लोग को सुनाते हैं रेड रूस्टर। ये है रेड रूस्टर। आपको कैसा लगा रेड रूस्टर सुन के? भाई नो वर्ड्स मज़ा आ जाएगा। सबका पॉजिटिव रिएक्शन है। तो जो भी लोग सोच रहे हैं GT या इंटरसेप्टर में रेड रूस्टर लगाने का, अगर आपका रेड रूस्टर का ही मन है तो विदाउट एनी सेकंड थॉट आप जा सकते हो। हम भी ये वीडियो डाल रहे हैं, आप यूट्यूब पे बहुत सारा वीडियोस देखोगे, आपको वीडियो में साउंड पता है एकदम नहीं चल पाएगी क्या है। रियलिटी में देखना पड़ेगा आपको। रियलिटी में आप जब मतलब निकलोगे ना, उसका जो आवाज़ आएगा डुक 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 डुक, और जो बैक फायर मारता है भाई साहब, वो नेक्स्ट लेवल होता है। तो आप विदाउट एनी, अगर आप चाहते हो कि आपका एग्जॉस्ट लाउड साउंड करे, ले लो रेड रूस्टर विदाउट एनी सेकंड थॉट। ऐसे बहुत ऑप्शंस है। फाइनली गाइस हम लोग का रेड रूस्टर लग चुका है एंड अब ये यहाँ पे सारा सामान वगैरह पैक हो चुका है, स्टॉक एग्जॉस्ट। तो अब हम लोग यहाँ से निकलेंगे, घर जाएंगे, और पेट्रोल भी पूरा खाली हो चुका है, तो ज़ाहिर सी बात है फ्यूल अप करवाना है। तो थैंक यू वीडियोस देखने के लिए एंड आई होप आप लोगों को दिख गया होगा बिफोर डीबी किलर, स्टॉक एग्जॉस्ट, आफ्टर रिमूविंग डीबी किलर, सब आप लोग को दिख गया होगा। तो थैंक यू ये वीडियो देखने के लिए। रोला मचाना है, रोला लॉन्डो में। चलिए ठीक है, थैंक यू।